प्राइमा गाड़ी है LX BS6। इसका प्रॉब्लम आ रहा है स्टीयरिंग में। स्टीयरिंग में क्या रहता है, जब इसको रेस लेते हैं तब ये गाड़ी स्टीयरिंग कटती है। तो आपको स्टार्ट करके मैं चेक कराता हूँ। देख सकते हैं AC एकदम कंप्लीट है गाड़ी का। मुझे देखिए, देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं कट रहा है। अब इसको मैं रेस लूंगा तब कटेगा। इधर लाइए पास में जरा, साउंड देखिए कितना आ रहा है। इसका ऐसा लग रहा है जैसे इसका स्टीयरिंग पंप गड़बड़ हो। स्टीयरिंग पंप इसका काम नहीं कर रहा है, क्योंकि रेस लेने में कट रही है, वैसे स्टीयरिंग कट नहीं रही है। तो इसको मैं खोल के चेक करता हूँ। वैसे तो स्टीयरिंग पंप का इसका लग रहा